हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास आई है मारुति स्विफ्ट ऑटोमेटिक। इसमें क्या है, इसका 4 नंबर सिलेंडर मिसिंग कर रहा है। तो प्लग वगैरह कोयल वगैरह वो सब चीज़ हमने इसकी चेक कर ली है। करंट भी आ रहा है। तो अब करेंगे हम इसका इंजन का कंप्रेसर चेक बाई गेज। तो लगाते हैं, पहले 1 नंबर में लगाएंगे कंप्रेसर गेज को और दिखाते हैं आपको इसका प्रेशर। मार सेल्फ बस। तो इसका देख सकते हो आप, इसका है करीब 17 के करीब। जो इसका कंप्रेसर है वो 17 के करीब आ गया है। ये 1 नंबर सिलेंडर में आप देख सकते हो। तो लगाते हैं अब 4 नंबर सिलेंडर में। तो ये हमने 4 नंबर सिलेंडर में लगा दिया। मार भाई सेल्फ मार। तो ये देख सकते हो आप, इसका कंप्रेसर गेज हमारा बिल्कुल भी नहीं उठ रहा है, यानी कि इस 4 नंबर सिलेंडर में प्रेशर ही नहीं है। बस 4 नंबर सिलेंडर में हमारे बिल्कुल ही प्रेशर नहीं है। तो इस पोजीशन में पहले हम इसके टैपर चेक करेंगे। अगर टैपर टाइट है तो फिर इसका हम हेड खोलते हैं। बने रहें वीडियो में। तो हमने इसका हेड खोल लिया है, ये आप देख सकते हो। तो इसके 4 नंबर सिलेंडर में जो है प्रेशर नहीं था, उसकी जो हमें कमी मिली है वो ये है। ये इसका 4 नंबर का एग्जॉस्ट वाल्व ये टूट गया है यहाँ से, ये देख सकते हो आप। तो वाल टूटने की वजह से हमारी गाड़ी मिसिंग कर रही थी और इसमें कंप्रेसर नहीं बन रहा था। तो करवाते हैं इसके हेड का काम और करते हैं इसे फिट। तो कर दिया हमने ये गाड़ी फिट। इसके हम हेड की वीडियो तो नहीं बना पाए, वाल वगैरह की आपको नहीं दिखा पाए, कौन से डले हैं कौन से नहीं। और बाकी हमारा जो 4 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा था, और वो हमारा प्रॉपर काम कर रहा है। इंजन में देख सकते हो आप कितना स्टेबल खड़ा है ये। तो गाड़ी हो चुकी है हमारी कंप्लीट। सिर्फ बेल्ट वगैरह लगानी रह रही है, जैसे कि अल्टरनेटर बेल्ट हुई और एसी कंप्रेसर बेल्ट हुई, पानी वगैरह डाल के ऐसे करते हैं। ओके, फिलहाल हमने गाड़ी स्टार्ट कर ली है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।